हैं और अपने हकूक़ के असूल के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अब चाहे वो पंजाब हुकूमत हो, सिंध हुकूमत हो, KPK हो या बलूचिस्तान हो या वफाकी हुकूमत हो, इंशाअल्लाह ताला इलाकाई रिपोर्टरों की बात भी उनको सुनना पड़ेगी और इंशाअल्लाह ताला हमारे मुतालबात भी पूरे करने पड़ेंगे। आप अहबाब का, तमाम हैदराबाद के एक एक फ़र्द का, एक एक साथी का, इतनी बड़ी तादाद में आप साथी तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह ताला आपसे राब्ता भी रहेगा और ये हमारी जद्दोजहद में आपका आज का ये वालहाना इस्तकबाल मैं समझता हूँ इस बात की दलील है कि हम कामयाब हो चुके हैं।